हरे कृष्णा। इस समय मैं पालघर से ठाकुर मंगल सिंह बोल रहा हूँ। ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी द्वारा लिखी हुई श्रीमद् भागवत गीता यथारूप अध्याय नंबर 6 श्लोक नंबर 24 का ये श्लोक है। बहुत खूबसूरत श्लोक है कि एक गौरैया एक चिड़िया होती है, किस तरह से समुद्र उसके अंडे को लेके चला जाता है, लेकिन उस अंडे को लेने के लिए किस तरह से प्रयास करती है गौरैया, और लास्ट में उसे किस तरह से गरुड़ जी का सपोर्ट मिलता है और गौरैया की जीत होती है, समुद्र का हार होता है। पालघर से न्यूज़ इंडिया 9 का रिपोर्ट।